नमस्कार, आप देख रहे हैं इंसाफ की आवाज। मैं पूनम हाजिर हूँ एक नई खबर के साथ। सरायकेला एसपी कार्तिक एस आज आदित्यपुर पहुंचे। उन्होंने थाने का जायजा लेने के साथ ड्यूटी में लगे जवानों का हाल जाना। इस दौरान एसपी ने लॉकडाउन की अवधि में सरायकेला जिले में अपराध के ग्राफ में गिरावट आने की बात कही। उन्होंने कहा कि बीते 15 दिनों में पूरे जिले में लॉकडाउन तोड़ने के केवल 25 मामले सामने आए हैं, जिनमें से 14 लोगों को जेल भी भेजे जाने की बात उन्होंने कही। उन्होंने कहा कि जिले में लॉकडाउन का सख्ती से पालन हो रहा है। जिले में 14 जगहों पर चेकिंग पॉइंट्स बनाए गए हैं, जहां 24 घंटे सभी वाहनों का सघन जांच जारी है। उन्होंने बताया कि आम लोगों को परेशानी न हो, इसके लिए पूरे जिले में 125 सीएम दीदी किचन और प्रत्येक थाना क्षेत्र में सामुदायिक किचन दाल भात केंद्र की तरह संचालित हो रहे हैं। वहीं एसपी ने बताया कि किसी भी जरूरतमंद को किसी प्रकार की परेशानी हो तो वो जिले के कंट्रोल रूम नंबर 9431706533 पर सहयोग मांग सकते हैं। इसके अलावा देवदूत की तरह महामारी में घर परिवार छोड़कर ड्यूटी कर रहे पुलिस कर्मियों के लिए भी सारी व्यवस्थाएं पुलिस प्रशासन द्वारा दिए जाने की बात एसपी ने कही। उन्होंने जिले के लोगों से अपील करते हुए कहा कि राज्य में कोरोना वायरस का संक्रमण तीसरे स्टेज में प्रवेश कर चुका है। ऐसे में लॉकडाउन पूर्णतः पालन करने और राज्य एवं देशवासियों को महामारी से बचाने में सहयोग करने की जरूरत है। जो है रूटीन वे में जो अपना पुलिस जवान सब ड्यूटीज में लगा हुआ है, इस महामारी के दरमियान उनका ड्यूटीज कैसे चल रहा है और जनता की तरफ से कितना कोऑपरेशन मिल रही है और इनको जो प्रिकॉशंस के लिए जो निर्देश दिया गया है वो कितना हद तक ये लोग अनुपालन कर रहे हैं, तो वो सबको देखने के लिए हम आए थे। अभी आदित्यपुर में हम लोग जो एक्स्ट्रा फोर्सेस दिए हुए हैं, तो उन सभी लोगों का रहने का व्यवस्था कैसा है और उधर जो बेसिक दिशा निर्देश हम लोगों के माध्यम से दिया गया था उसको ये लोग अनुपालन कर रहा है कि नहीं, और उनको जो है और डाउन द लाइन इसका जो सीरियसनेस है और ग्रेविटी है इसको समझाने के लिए हम उधर आए हैं और वही काम कर रहे हैं। अभी आप जो बोल रहे हैं उसका एक्चुअली फैक्चुअल रिपोर्ट मेरे पास नहीं है। हम जितना पहले दिन आते हुए देखे और अभी आते हुए देख रहे हैं कि उसमें बहुत हद तक कम हुआ है। हम लोगों का डिप्लॉयमेंट बेसिकली हॉटस्पॉट्स को चयनित करते हुए हर जगह हॉटस्पॉट्स में जनता को सोशल डिस्टेंसिंग का नियमों का नियंत्रण रखने के लिए दिए हुए हैं। तो इसमें सिर्फ पुलिस जाके खड़ा होने पर सब लोग जो है सोशल डिस्टेंस मेंटेन करेगा, फिर बाद में सब इकट्ठा होगा, ऐसे हरकत होगी तो ये सिर्फ पब्लिक के लिए ही नुकसान है। तो इस दरमियान हम पब्लिक को ये अपील करेंगे कि इस महामारी का सीरियसनेस को समझना चाहिए। अब झारखंड जो है धीरे धीरे सेकेंड फेज से थर्ड फेज में एंटर करना शुरू हो गया है, तो इस परिप्रेक्ष्य में हम लोगों को इसका गंभीरता को समझना चाहिए और प्रशासन के साथ सब लोग मिलके जो है कोऑपरेट करना चाहिए। यही मेरा अपील रहेगा। सीमाएं रियली सील्ड है ही है हम लोगों का। टोटली हम लोग 14 जगह जो है पूरा डिस्ट्रिक्ट को सील करने के लिए इंटर स्टेट और इंटर डिस्ट्रिक्ट बॉर्डर्स को सील करने के लिए ऑलरेडी हम लोगों का उसमें 24 घंटा तैनात रखते हुए हम लोग चेकिंग किया जा रहा है। उस सीलिंग के दरमियान जितना सर्विसेज एसेंशियल सर्विसेज से जुड़े हुए जितने लोग हैं और जो लॉकडाउन का आदेश आया था उस आदेश में जितने लोगों का एग्जम्पशन की और जितना एडेंडम फिर बाद में आया जितने लोगों को एग्जम्पशन देना है, तो उस एग्जेम्प्टेड व्हीकल और उस एग्जेम्प्टेड आदमी लोगों को ही जो है उसमें हम लोग अलाउ कर रहे हैं। बट अदरवाइज अभी तक जो है सीमा सील। क्या पहल हो? देखिए, ये जो है सामुदायिक किचन हम लोगों को जो खोला गया है, ये एक सरकार के माध्यम से विशेष दाल भात केंद्र के रूप में इसको एक्स्ट्रा हम लोग खोले हैं। सरकार के निर्देश के आलोक में ही खोले हैं, लेकिन इसके अलावा भी सरकार के माध्यम से बहुत तरह का किचन अभी अनाउंस हुआ है। फॉर एग्जाम्पल विशेष दाल भात केंद्र तो हम लोगों का हो गया, अतिरिक्त दाल भात केंद्रों भी जो है हमारा पूरा जिला में खोला गया है। इसके अलावा 125 दीदी किचन भी सब जगह खोला गया है। तो ये एक तरह से पुलिस और सिविल प्रशासन दोनों ही मिल करके जो है इस महामारी को साथ जो लड़ाई में जीत पाने के लिए हम लोग सब मिलजुल के कर रहे हैं।
जैसे जैसे हम लोगों को सूचना मिलती है कि कंट्रोल रूम में हम लोगों को अभी आज राशन नहीं मिला, हम लोग भूखे हैं, ऐसे जब भी सूचनाएं आती है कंट्रोल रूम को तुरंत ही जो है सिविल प्रशासन को उसकी सूचना दिया जाता है और उन तक जो है जाके हम लोग राशन भी पहुंचवा देते हैं। अभी के लिए बस इतना ही। दिन भर की ताजा अपडेट के लिए हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना न भूलें।